मॉर्निंग फ्रेंड्स, वी आर इन चैप्टर रंगास मैरिज। लास्ट डे वी सो रंगास रिटर्न टू होम आफ्टर 6 मंथ्स एंड हाउ ही शोड रेस्पेक्ट टू द ऑथर एंड ऑथर ब्लेस्ड हिम मे यू गेट मैरिड सून। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस इन द स्टोरी। That afternoon, the day when Ranga came, that afternoon when I was resting, मैं घर पे रेस्ट कर रहा था, Ranga came to my house with a couple of oranges in hand, उसके हाथ में दो oranges लेके वो मेरे, he came to my house, a generous, very kind-hearted person, मैंने सोचा कितना अच्छा इंसान है, बहुत kind-hearted person है, considerable, very thoughtful fellow, it would be a fine thing to have him married. ये इंसान सोच रहा है इतना अच्छा बंदा है, इसको शुड गेट मैरिड एंड सेटल, है ना, शुड सेटल एट द अर्लीस्ट। इट वुड बी अ फाइन थिंग टू हैव हिम मैरिड, सेटल डाउन एंड बी ऑफ सर्विस टू सोसाइटी, और जल्दी शादी करके ही शुड बी अ रोल मॉडल एंड शुड बी अ सर्विस टू सोसाइटी। आई थॉट फॉर अ व्हाइल वी आर टॉक्ड अबाउट दिस एंड दैट, और अलग अलग बातों पे टॉपिक्स पे वी टॉक्ड देयर। Then I came to the point, फिर मैंने इसको main thing मेरा मन का जो बात है, I told him, Rangappa, when do you plan to get married? So what is your idea about getting married? तुम्हारा कुछ, you have any idea of getting married? Do you have any plan या anything you have thought about getting married? I'm not going to get married now, he said. So straightly he gave a reply, no, I'm not going to get married now. So I was surprised to hear so. Why not? So I asked him, why not? So the answer he gave was that I need to find the right girl. Right girl ko pehle find out karna hai. I know an officer who got married only 6 months ago. So I know in Bangalore maybe. There is an officer who got married 6 months ago. Chennai pehle marry kiya hai. He is about 30. So 30 saal ka is the man. And his wife is 25. I am told they will be able to talk lovingly to each other, because the man is 30 years of age and he is matured enough, and the girl is not too young also, she is 25 years of age. So dono matured enough hai, so they can be able to talk to each other in a very understanding manner. They will be having good understanding, okay, and so they can talk lovingly to each other. Let's say, for example, let's say I married a very young girl. Just imagine if I marry a very young girl. आपको मालूम है पुराने टाइम पे 10 साल 10 years 12 years के बच्चे सब मैरी करते हैं। So let's see if I married a very young girl. What happens? She may take my words spoken love as words spoken in anger. मतलब मैं उसे प्यार से भी if I talk to her, she will think that I am talking to her in मतलब I am very angry to her, talking her angrily. That the thing is that she cannot understand the real meaning of the words or real the emotions of mine. She may take the things spoken in a loving manner to be words spoken in angry tone. तो गुस्से में मतलब प्यार से बोले वाली चीज को भी गुस्से में बोले वाली चीज समझेगी। Recently देखो just see recently a troop मतलब drama वगैरह perform करने वाले a true group of people in Bangalore staged the play Shakuntala. उन्होंने Shakuntala नाम का एक ड्रामा किया। There is no question of Dushyant. Dushyant falling in love with Shakuntala if she were young. अगर Shakuntala बहुत young थे तो वो Dushyant से प्यार ही नहीं कर, थोड़ा aged हो गया, थोड़ा matured हो गया, इसलिए उन्होंने Dushyant से प्यार हो गया। Like a present day brides, is there? What would have happened to Kalidas play? अगर ये जो characters हैं दुष्यंत और शाकुंतला बहुत कम एज के थे तो वो जो लव स्टोरी है कालिदास का, जो उसका लव स्टोरी है वो उतना इफेक्टिव नहीं रहता। If one gets married, तो मेरा व्यू पॉइंट में if one gets married, it should be to a girl who is mature. तो थोड़ा मेच्योर गर्ल को मैरी करना है, who will understand the words spoken in a clear way. अगर आप प्यार से बात कर रहे हैं उसको प्यार समझना चाहिए, गुस्से में बात कर रहे तो गुस्से में मतलब लविंगली बात कर रहे तो लविंगली समझना चाहिए। इस तरह की गर्ल होना चाहिए, अदरवाइज वन शुड रिमेन ए बैचलर, नहीं तो शादी करना ही नहीं है। बहुत
जब तक वो ऐसा लड़की मिले। That's why I'm not marrying now. तो फिलहाल I did not find any girl. That's why I'm not marrying now. Once I find a girl who is matured enough, I will get married. Is there any other reason? मैंने पूछा और क्या reason है? A man should marry a girl he admires. एक आदमी उनको जो आदमी वो पसंद करते हैं, जिसको वो अच्छी तरह तारीफ करते हैं, जिसको वो अच्छी तरह जानते हैं, एडमायर करते हैं, उससे ही शादी करना चाहिए। What we have now are arranged marriages. तो आजकल क्या हो रहा है, अरेंज मैरिज से लड़की का चेहरा तक देख कर लिए एकदम से बोलते हैं और उससे शादी करो और शादी करना है। इसमें क्या है, प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं होता। तो इसके हिसाब से रंका इज टेलिंग दैट ए मैन शुड मैरी ए गर्ल हू ही एडमायर्स, जिसको वो पसंद करते हैं उसे ही शादी करना चाहिए। दैट्स हिज व्यू पॉइंट ऑफ गेटिंग मैरिड। हाउ कैन वन एडमायर ए गर्ल विद मिल्क स्टेन वन साइड, मतलब चौटा मोड़ एक साइड पे क्या है, मिल्क के मिल्क से मतलब दूध या दूध का निशान एक साइड पे एंड वेटनेस ऑन द अदर, और दूसरे साइड पर रोने का जो पानी है वो दूसरे साइड पे, और इतना यंग कि शी डजंट इवन नो हाउ टू बाइट हर फिंगर्स, इतना छोटा उम्र में भी प्रॉपरली नाखून काटना मतलब बाइट करना तक नहीं आता, इतने छोटे उम्र के गर्ल से का शादी कैसे कर सकते गर्ल से। वन डे नी फ्रूट, मतलब दूध का ये वाला उसको नी फ्रूट से कंपेयर किया है। द अदर है बिटर गॉड, अदर मतलब जो गर्ल जिसको नाखून काटा नहीं आता, मतलब दोनों डेंजर से, दोनों एक आदमी के लिए प्रॉब्लमेटिक है, कड़वा हो जाएगा उसका शादी लड़की से शादी करने से। एक्सैक्टली रंगा सर, सही पकड़ा आपने, यही है। द थिंग इज दैट वी शुड मैरी अ गर्ल हु इज मैच्योर्ड, हु इज नॉट हैविंग एनी ब्लैक सर स्टेन मिल्क स्टेन ऑन फेस और हु इज मैच्योर इनफ। देयर आर गर्ल्स हु गेट मैरिड जो हु डजंट नो इवन टू बाइट देयर नेल्स, इतना छोटे उम्र से शादी कराते हैं जिसको जिस जो लाइफ को बहुत ही कड़वा बना देते हैं। आई वाज डिस्ट्रस्ट वेरी सोरो, ये सुन के मैं बहुत ही उदास हो गया। वाज डिस्ट्रस्ट दैट द बॉय हु आई थॉट वुड मेक ए गुड हस्बैंड, जिनको मुझे लगा हु विल बिकम ए गुड हस्बैंड, हैड डिसाइड टू रिमेन ए बैचलर, वो बैचलर बनना चाहते हैं, बैचलर बना रहना पसंद कर रही है। सुन के मुझे बहुत दुख भी हुआ। आफ्टर चैटिंग फॉर लिटिल लॉन्गर, थोड़ा थोड़ा बात किया, रंका लेफ्ट। आई मेड अप माय माइंड राइट देन, बट उस समय मैंने सोचा मनी मन, इस आदमी को मैं छोड़ेगा नहीं, इसका शादी तो मैं करवा के रहेगा, दैट आई वुड गेट हिम मैरिड। राम तो क्या हुआ, मैंने डिसाइड मनी मन डिसाइड किया मैं इस बच्चे को इस रंका को छोड़ेगा नहीं, इसका शादी में करवाएगा। राम राव स्नीज, राम राव के भतीजी, ए प्रिटी गर्ल ऑफ 11 साल की गर्ल, उस गांव में रहते थे, गांव में आए थे, हैड कम टू स्टे विद हिम। तो राम राव के भतीजी थे 11 साल की, उनके साथ रहने आए थे शहर से। शी वॉज फ्रॉम ए बिग टाउन, सो शी न्यू हाउ टू प्ले द वीणा एंड हारमोनियम, तो वीणा इंस्ट्रूमेंट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट वीणा एंड हारमोनियम चला आते थे उनको। She also had a sweet voice, बहुत अच्छे से गाते भी थे। Her parents had died and her uncle had brought her home. उनके parents का death हो गया, इसलिए राम राव उसको उनके घर लेके आया शहर से। वो शहर में she was from a town that she knew to sing very nicely. She was having a sweet voice. इसके साथ साथ रीना और आमरों भी आते थे उनको चलाना। रंका was just the boy for her. When I saw Ratna, मुझे लगा कि रंका इसके लिए परफेक्ट मैच रहेगा, इसको शादी में करवाएगा। एंड शी द मोस्ट सुटेबल ब्राइड फॉर हिम, मैंने उनको देखा तो मुझे लगा कि शी विल बी परफेक्ट मैच, एक अच्छा ब्राइड रहेगा रंका। सिंस आई वाज ए फ्रीक्वेंट विजिटर राम राव्स हाउस, मैं राम राव के घर पे हमेशा जाते थे, जब बार बार जाते थे। द गर्ल वॉज क्वाइट फ्री विथ मी, तो हुआ था गर्ल वॉज नाइसली वेरी नाइसली मतलब वेरी फ्रेंडली विथ मी। I completely forgot to mention her name. Sorry, my dear readers. I forgot to mention her name. My name was Ratna. It was the very next morning. I went to their house and told Ram Rao's wife. तो मैंने राम राव की बीवी से बोला। I sent some buttermilk for him. मैं आपके लिए buttermilk charge भेजता हूँ। Ask Ratna to fetch it. Ratna से बोला उसको लेके चले गए। तो थोड़ी देर बाद Ratna came to my house. It was a Friday, so she was wearing a grand sari.
तो सिंस फ्राइडे था तो क्या ये कुछ रिलीजियस रीजन के कारण शी वॉज वेयरिंग ए साड़ी। आई सेंड फॉर रंगा, उसके बीच में मैंने रंगा के लिए भी बोल किसी को तो बोला रंगा को बुलाने के लिए। वेल शी वॉज सिंगिंग अ सॉन्ग, तो शी वॉज सिंगिंग ए ब्यूटिफुल सॉन्ग कृष्ण मूर्ति इन फ्रंट ऑफ माई आईज, दैट्स अ लाइन्स ऑफ द एक कृष्ण भक्त सॉन्ग शी वॉज सिंगिंग कृष्ण मूर्ति इन फ्रंट ऑफ माई आईज ऐसे गा रही थी वो। रंगा रीच द डोर व्हेन शी वॉज सिंगिंग ब्यूटिफुली दिस सॉन्ग, हमारा हीरो रंगा बाहर से आया। ही स्टॉप एट हिज थ्रेशोल्ड एंट्रेंस के, उधर ये गाना सुनते ही रंगा बाहर एंट्रेंस के दरवाजे के एंट्रेंस पे खड़ा हो गया, अंदर आया नहीं। ही डिड नॉट वॉन्ट द सिंगिंग टू स्टॉप, उनको लगा कि इफ शी कम्स इनसाइड द रूम दैट पर्सन हु इज सिंगिंग माइट स्टॉप द सॉन्ग, सो ही थॉट ही विल रिमाइंड देयर, वो उधर ही रहकर सुनने का कुछ सोचा। बट वॉज क्यूरियस टू सी द सिंगर, बट अंदर आने की इच्छा नहीं था, बट कोई इच्छा हो रहा था, जिज्ञासा हो रहा था कि कौन है अंदर देखने के लिए। कैरफुली ही पीप इट, उन्होंने एकदम से अंदर से जा के देखा, पीप किया, जा के देखा अंदर क्या है। उससे क्या हुआ, द लाइट कमिंग इन द रूम वॉज ब्लॉक, उससे क्या हुआ रोशनी जो अंदर आ रहा था वो ब्लॉक हो गया उसके बॉडी की वजह से। रत्ना लुक्ड अप एंड सीइंग अ स्ट्रेंजर देयर अब्रप्टली स्टॉप, रत्ना अपने गाने के बीच में ऊपर देखा कि रोशनी कैसे ब्लॉक हो गया। So she saw that somebody was standing there. So seeing a stranger, एक अजनबी को देखा तो she stopped singing. So just imagine, suppose you buy the best quality mango. So there will be none here. Students, आप लोग में से सबको mangoes पसंद होगा, और जब mango के season आते हैं आप लोग अपने पापा से parents से बोलते हैं देखो पापा ये लेके आओ, तो you love mangoes, right? तो सपोज यू बाई द बेस्ट क्वालिटी मैंगो, ध्यान देना अगर आपने सबसे मार्केट में मिलने वाला पापा ने सबसे अच्छा मैंगो लाया, ठीक है, यू ईट इट स्लोली सेविंग स्पील, तो उसका छिलका हटा कर छिलका में जो टुकड़ा पड़ा उसको भी खा खा के बहुत मजे में, यू एंजॉय ईच एंड एवरी बिट ऑफ इट, है ना। बिफोर बाइटिंग इट द जूसी फ्लैश, तो जूसी फ्लैश जो मेन पार्ट है उससे खाने से पहले जो पील है उसमें से भी एक एक चीज़ को भी खा खा के बहुत मजे में आम खाते हैं। यू डू नॉट वॉन्ट टू वेस्ट एनी पार्ट ऑफ इट, उसका एक एक ड्रॉप ऑफ जूस और एक एक पार्ट आप उसमें से मिस करना नहीं चाहते। बिफोर यू टेक अनदर, तो आप क्या करें उसको सब अच्छी तरह पील कर या उसमें से पील करके एक एक पील में से भी इसको निकाला और सर पूरा मैंगो आपके पास है और आप उसको बाइट करने ही वाला था कि आपके हाथ से वो स्लिप होकर नीचे निकल गया। द फ्रूट स्लिप्स आउट ऑफ योर हैंड एंड फॉल्स टू द ग्राउंड, जस्ट इमेजिन आप उसको ये पील किया छिलका डाल दिया और खाने ही वाला था, बाइट करने वाला था बहुत स्वीट टेस्टी फ्रेशी पार्ट को बाइट करने वाला था कि आपके हाथ से स्लिप होकर वो नीचे गिर गया। हाउ डू यू फील, कैसा फील होगा आपको देखो, विल बी वेरी सैड बिकॉज द टेस्टीस्ट फ्रूट है तो आपके हाथ आप मजे में इसको खाने वाला था आपका हाथ से गिर जाएगा तो यू विल ऑब्वियसली बी वेरी सैड अबाउट इट। तो रंगा स्टेज शो द सेम डिसअपॉइंटमेंट, उस तरह जिस आदमी के हाथ से फ्रूट गिर जाके गिरने के वर्ण किस्म जो सैडनेस चेहरे पे आते हैं वही सैडनेस हमारे रंगा के चेहरे पे आया जब वो गाना स्टॉप किया, लाइक द सिंगिंग स्टॉप। यू सेंट फॉर मी, क्या आपने मुझे बुलाया, ऐसा रंगा आस्क्ड द ऑदर, ही आस्क्ड एज ही केम इन एंड सैट ऑन ए चेयर, रत्ना स्टूड एट ए डिस्टेंस, रत्ना दूर खड़े हो गए, हर हेड लोअर्ड, रंगा रिपीटेडली ग्लांस्ड एट हर, रंगा बार बार रत्ना को ही देखते रह गया। वंस आवर आईज मेट, और एक बार उनका रंगा का हाथ मेरे आंखों से आंख मेरे आंखों से मिला, एंड ही लुक वेरी एम्बैरेस्ड, तो शायद फील हुआ कि मैंने देखा उनको रत्ना को देखते हुए। नो वन स्पोक फॉर ए लॉन्ग वाइल, कुछ देर के लिए किसी ने बात नहीं किया। इट वॉज मे कमिंग इन दैट स्टॉप द सिंगिंग, क्या मेरे आने से सॉन्ग स्टॉप हो गया, इनका गाना स्टॉप हुआ है, लेट मी ली, अगर ऐसा है तो मैं जा रहा हूँ। वर्ड्स मियर वर्ड्स है, केवल बोलने का ही है, बोल चुकने के बाद भी रंगा अपने जगह से हिला तक नहीं, मतलब जाने का कोई इंटेंशन नहीं है, ऐसे ही बोला मेरे आने से स्टॉप हो गया कि गाना मैं जा रहा हूँ, बट एक इंच भी मूव नहीं किया वो, दस मतलब उनको जाने का बिल्कुल भी इच्छा नहीं है। वर्ड्स मियर वर्ड्स, द फेलो सेड ही वुड लीव बट नॉट मेक ए मूव, हाउ कैन वन एक्सपेक्ट वर्ड्स टू मैच एक्शंस इन दीज डेज ऑफ कलयुग, इस कलयुग में वर्ड्स और बोल प्रीचिंग एंड प्रैक्टिसिंग, बोलना और करना दोनों को मैच कैसे कर सकते हैं, लोग कुछ कहते हैं करते अलग है, तो वी कैनॉट एक्सपेक्ट आज के ज़माने के लोगों से दोनों को मैच
सेक्शन. सो माय डियर स्टूडेंट्स, लेट्स सी आगे क्या होता है. क्या रंगा लड़का से शादी करते हैं, क्या इनकी शादी सक्सेसफुल होते हैं, क्या हमारा फादर इनकी शादी करवाने में सक्सेसफुल होते हैं. सो एज योर एग्जाम सो एम गोइंग ऑन टिल फिफ्थ, नो नीड टू राइट एनी होमवर्क. सो आई एम लीविंग यू फ्री फॉर द डे ऑल्सो. थैंक यू, हैव अ वंडरफुल डे.